अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, वइज़ा मरज़्तु फ़हुव यशफ़ी। आज मैं आप लोगों के लिए जो नुस्ख़ा लेके आया हूँ वो हिचकी के मुतल्लिक़ है। गले की खुश्की या आंतड़ियों की ख़राबी की वजह से जो हिचकी लगती है, उसके लिए 1 चम्मच चीनी, उसमें 5 कतरे सिरका अंगूरी के डाल के उसको मुँह में डाल के चूसना है, पानी से खाना नहीं। आहिस्ता-आहिस्ता मुँह में डाल के चूसना है, उससे आपकी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। अगर एक बार खाने से हिचकी ख़त्म ना हो तो इसको 4-4 घंटे के वक़्फ़े से 4 बार करें, आपकी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा किसी भी तिब्बी मशवरे के लिए हमारे दिए गए नंबर पर राब्ता करें।